अगर तुम एक एडिटर हो तो आज के बाद अपने आप को एक एडिटर समझना छोड़ दो। जबकि आप अपने वीडियो एडिटिंग मटेरियल के लिए दूसरे के वीडियो में कमेंट कर करके थक जाते हो और फिर भी नहीं मिलता आपका मटेरियल, तो इस वीडियो को स्क्रॉल मत करो, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा एप्लीकेशन जिसमें आपको मिलेगा ग्रीन स्क्रीन, मोस्ट वायरल, साउंड इफेक्ट और ढेर सारे पीएनजी और भी बहुत कुछ। इस ऐप को जानने से पहले अगर आप भी हमारे चैनल में नए हैं तो छोटा भाई समझकर एक सब्सक्राइब कर दो यार। सबसे पहले अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लो और सर्च करो पिंटरेस्ट। इंस्टॉल करके ऐप को ओपन करो। सिंपली यहाँ देखने को मिल जाएंगे आपके ग्रीन स्क्रीन, साउंड इफेक्ट और भी बहुत कुछ, और आप अपने अकॉर्डिंग सर्च भी कर सकते हो। अब तो सब्सक्राइब कर दो भाई।